What is cough? खांसी क्या है, इसके बारे में थोड़ी डिस्कशन करते हैं. देखिए सर, इशू ये है या मसला ये है कि खांसी एक बीमारी नहीं है. आम लोगों के लिए बता रहा हूं कि खांसी एक बीमारी नहीं है. आपके जिस्म में अल्लाह ताला ने एक सिस्टम रखा हुआ है कि कोई भी चीज जरा सी या बलगम या कोई प्रॉब्लम जो सांस की नाली में जाने की कोशिश करती है तो इंसान उसको खांस कर बाहर निकाल देता है. यानी कि खांसी करना ह्यूमन बॉडी का, इंसानी जिस्म का एक पॉजिटिव और रिफ्लेक्सिव फिनोमिना. लफ्ज को आसान करता हूं, आपका हाथ गर्म चीज को लग जाए और आप एक साइड पे फोन पे किसी से बात कर रहे हो तो ना चाहते हुए भी, गर्दन को घुमाए बगैर भी, कुछ किए बगैर ही आपका हाथ अपने आप पीछे आ जाता है. अब अगर आपका ये रिफ्लेक्स या जिस्म अपने आप इस अमल को ना करे तो जब तक आपका ध्यान जाए हो सकता है आपका हाथ जल चुका हो. तो ये कुदरती अमल है. इसी तरह इंसान के अंदर बहुत सारे कुदरती अमल होते हैं. मिसाल के तौर पे अगर आपको जो है वो यूरिन करना है तो एक रिफ्लेक्स फिनोमेना होता है, आपको अपने आप पता चल जाता है कि मैंने जाना है. ठीक है, तो खांसी भी आपके जिस्म का एक रिफ्लेक्सिव फिनोमेना है.